हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक एंड इन्वेस्टमेंट। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MI टीवी में, एंड्रॉयड टीवी में लो साउंड इशू अगर आ रहा है आपके टीवी में और आप चाहते हैं कि आप अपने टीवी का साउंड थोड़ा सा इंक्रीज़ कैसे करें। यहाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए ही है। तो अगर आप टेक एंड इन्वेस्टमेंट चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ फ्रेंड्स, हाउ टू सॉल्व MI टीवी, एंड्रॉयड टीवी लो साउंड प्रॉब्लम। यहाँ फ्रेंड्स, उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या सेटिंग कर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम चलते हैं सेटिंग में। हमने MI टीवी, एंड्रॉयड टीवी के साउंड सेटिंग के ऊपर काफ़ी सारा वीडियो बनाया है, लिंक दे देंगे, जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सेटिंग में आने के बाद आपको डिवाइस प्रेफरेंस में आना है, उसके बाद आपको साउंड में आना है। साउंड में आने के बाद यहाँ पे साउंड मोड है, यहाँ पे आपको कस्टम पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका टीवी में अगर साउंड लो आता है, कम आता है, तो आप ये 100 हर्ट्ज़ को 2 डेसिबल रखिए और बाकी 10,000 हर्ट्ज़ को मैक्सिमम कर दीजिए 10 डेसिबल को, और 3,500 हर्ट्ज़ को ये 5 to 6 डेसिबल आप कर दीजिए। तो आप देखिएगा कि आपके MI टीवी का, एंड्रॉयड टीवी का साउंड थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गया है। और अगर फ्रेंड्स इंक्रीज़ हुआ है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, सी यू नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।